अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप लोग देख सकते हैं कि नासिक का मौसम कितना अच्छा हुआ है। आज हम लोग आए थे मिर्ची के खेत में, जो कि हम लोग के घर के सामने ही है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कितने सारे वाटरमेलन्स है। और हम लोग ने ना यहाँ से झाड़ से तोड़ के बहुत सारी कैरी भी जमा किए थे। और मेरे मामू हम लोग के साथ यहाँ पे मस्ती कर रहे। ज़रा सा मुझे बकरों से थोड़ा डर लगता है, इसके लिए मेरे मामू कर रहे थे। और ये मेरा फेवरेट बकरा है जिसका नाम है गडोड़ा। और यहाँ पे मेरी एक बहुत ही प्यारी सी बकरी है जिसका नाम है जमजम।